और ग्वालियर में बारिश के कारण भर भराकर गिरा मकान। एक मकान की दीवार दूसरे मकान पर गिरी, 2 मकान क्षतिग्रस्त। मकान में सो रहे लोगों ने भागकर बचाई अपनी जान, 2 घायल। माधोगंज थाना क्षेत्र के डोंग वाले मोहल्ले बाबा पहाड़ी का मामला, परिजनों का रो रो कर बुरा हाल।